is called a sound effects game. Because you're doing so many young things in the movie, I'm going to just name these things. आप please मुझे sound effects दीजिए. एग्जाम्पल दीजिए मुझे. आज के जमाने की बाइक, सुपर बाइक. हार्ली डेविडसन. Finally. Okay. लड़की को देखा तो कैट कॉल. लड़की को किसी ने आपके सामने छेड़ा तो SFX. थप्पड़ का साउंड कैसे करें यार? नहीं, थप्पड़ का साउंड यही हुआ ना. हाँ. फटाक. हाँ. चटाक फटाक फटाक. बीप भी हो जाए. नहीं बीप नहीं. No beep. लेडीज है ना वहाँ पर. सर आप इस पिक्चर में कौन सा गन यूज कर रहे हैं? गन है, मालूम नहीं कौन सी गन है. गोली निकलती उसमें. उस गन का साउंड इफेक्ट जानना चाह रही थी. लड़कियाँ. स्टाइल ही कितना निराला है मंडी.